Congratulations. हेलो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप लोग मस्ती में होंगे। आप लोग को न्यू ट्यूटोरियल वीडियो लेके आ चुका हूँ, जैसे हमेशा लेके आता रहता है। और दोस्तों, जो अपने मोबाइल स्क्रीन पे वीडियो देख रहे हैं, ऐसा वीडियो एडिटिंग करना चाहते हो, कंटिन्यू वीडियो वॉच करना पड़ेगा, तभी आप लोग वीडियो अच्छे से एडिट कर पाओगे। और ऐसा वीडियो एडिटिंग करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी, उस एप्लीकेशन का काइन मास्टर। और दोस्तों, इस वीडियो डिस्क्रिप्शन लिंक नहीं मिल पाएगा, आप लोग जाके सिंपली इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, वहाँ पर ज्वाइन हो जाने के बाद आपको सिंपली जाके हमारे टेलीग्राम पे इसका लिंक मिले, आप लोग डाउनलोड कर लेना। और दोस्तों, जो ये काइन मास्टर आप लोग पुराना रखा उसका उसको डिलीट करके आप लोग को नए का काइन मास्टर प्रीमियर डाउनलोड करना पड़ेगा, नहीं तो आप लोग पुराना वाला काइन मास्टर नहीं चलेगा। इसमें देखिए, नया वाला काइन मास्टर हम भी डाउनलोड किए हैं, क्योंकि इस वर्जन इसको अपडेट कर दिया। और दोस्तों, शुरू में ऐसे कंटिन्यू वीडियो वॉच करना पड़ेगा, और स्किप करके आप लोग वीडियो देखें तो आप लोग को नहीं समझ आएगा। जो अपना काइन मास्टर डाउनलोड कर लेंगे तो ऐसा इंटरफेस आएगा खोलने ओपन करने के बाद। और यहाँ से देखिए, इस प्लस वाले क्लिक करना है, यहाँ 9/16 का कंटिन्यू कर देना है। और यहाँ से कर देने के बाद दोस्तों, यहाँ से एक ब्लैक PNG लेना है। इसका ड्यूरेशन को सिंपली यहाँ से देखिए 20 सेकंड तक रख देना है। यहाँ से सिंपली 20 सेकंड तक रखना है। 20 सेकंड तक हो जाएगा। हो जाने के बाद उसको क्या करना है, सिंपली हमको लेयर पे आ जाना, फिर मीडिया पाने और यहाँ से एक PNG की जरूरत पड़ेगी। इस PNG को क्या करना है, सिंपली यहाँ से क्रॉपिंग पैर हल्का कर देना है। यहाँ से सब पैर हल्का क्रॉपिंग कर देना और अगल बगल क्रॉपिंग कर देना और उसको ऐसे बड़ा कर देना। यहाँ पर सिंपली एक फोटो के इसका एंड तक इसका ड्यूरेशन कर देना है, पूरा 20 सेकंड तक कर देने के बाद दोस्तों, हमको क्या करना है, सिंपली इस फोटो को ऐसे क्या करना है, छोटा कर देना है। यहाँ पर सिंपली इसका एक डुप्लीकेट बना लेना है। डुप्लीकेट बना लेगा, उसके बाद हमको सिंपली इसको क्या करना है, बड़ा कर देना है हल्का, आपने यहाँ पर एडजस्टमेंट कर देना है। उसके बाद दोस्तों, इस दूसरे फोटो को आपको क्या करना है और हल्का क्रॉप और कर देना है, इसको क्रॉपिंग कर देना है और उसको पैर ना आए इसमें, अगल बगल से इसको अच्छे से एडजस्टमेंट कर देना है। कर देने के बाद इसको क्या करना है, अब इसको बड़ा कर देना है भाई। इसको बड़ा कर देने के बाद आपको नीचे की तरह यहाँ पर आएगा एडजस्टमेंट, और यहाँ पर ऐसे कर देना है। इसको दूसरे वाले फोटो को आपको क्या करना है, सिंपली ऐसे हल्का इसको हल बड़ा करके और नीचे की तरफ कर देना है ऐसे। और उसके बाद बड़े वाले फोटो को क्लिक करना है, यहाँ पे एडजस्टमेंट मिलेगा। एडजस्टमेंट पे यहाँ से इसको क्या करना है, इसका ड्यूरेशन एकदम 100 पे कर देना है। 100 पे कर देने के बाद दोस्तों, आपको ऊपर डिपेंड करेगा 100 करेगा कि ना, अपने अनुसार इसको अच्छे से एडजस्टमेंट कर देना है। देखिए, तो मैं तो 95 96 यही करेंगे, इसको लास्ट 99 97 तक है। उसके बाद दोस्तों, यहाँ तक हो जाने वाले फिर लेयर पे, फिर मीडिया पर यहाँ से एक PNG की जरूरत पड़ेगी। इस PNG को आकर यहाँ से देखिए ब्लेंडिंग आएगा, ब्लेंडिंग के बाद आएगा स्किन इसका ऐसे पूरा ड्यूरेशन बड़ा, मतलब इसको बड़े कर देना है, बड़े की तरफ यहाँ किनारे के सूर्य की तरह उसको एडजस्टमेंट कर देना है। और इसका एक यहाँ से क्या करना है, कर देने के बाद उसको दोस्तों, यहाँ पर ओवरऑल इन्वेंशन मिलेगा। ओवरऑल पर यहाँ से इससे क्लिक कर देना है। उसका इसका यहाँ से डुप्लीकेट बना के एक डुप्लीकेट इस बगल के किनारे ले चल जाना है। उसके बाद इसका PNG एंड तक ऐसे 20 सेकंड तक कर देना है। सिंपली दोनों का PNG ऐसे पूरा 20 सेकंड तक यहाँ पर कर देना है। कर देने के बाद दोस्तों, यहाँ पर देखिए हो चुका है। उसके बाद हमको लेयर पर आ जाना, फिर मीडिया पर आ जाना। सिंपली एक PNG की जरूरत पड़ेगी। इस PNG को यहाँ पे आ जाना, यहाँ डब्बे के लिए फुल स्क्रीन कर लेना, पूरा फुल स्क्रीन। यहाँ से ब्लेंडिंग दोस्तों, यहाँ से आएगा ब्लेंडिंग। अब ब्लेंडिंग के बाद आएगा एक स्किन कर देने के बाद सिंपली देखिए स्किन हो चुका है। उसके बाद जो ये वीडियो है, इस वीडियो का आवाज़ सिंपली म्यूट कर देना, नहीं तो काफ़ी राइट आ जाएगा, सिंपली इसको दिक्कत आ जाएगा। आज हो जाने के बाद आपको ऊपर वाला एनिमेशन क्लिक करना है, और आपको ऊपर डिपेंड करना है MB तक यहाँ से डाउनलोड करना चाहते हैं। देखिए HD करना, हाफ HD हल्का, मतलब कम MB करेंगे तो आप लोग का वीडियो अच्छा नहीं शूट होगा। और आप लोग दोस्तों, किसी का फ़ोटो लेके ये वीडियो ऐसा एडिट करके सकते हैं, और किसी का अपने फ्रेंड या गर्लफ्रेंड का लेके एडिट करके आप लोग कोई भी सोशल मीडिया ऐप पर चढ़ा सकते हैं। वीडियो देखने के बाद दोस्तों धन्यवाद, वंदे मातरम।